हेलो एवरीवन। सो आज का पूरा दिन मैं अकेला रहने वाली हूँ क्योंकि मम्मी पापा किसी काम से बाहर गए हुए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने बनाई चाय, उसके बाद इन दोनों का पिंजरा साफ किया। एंड हाँ, मैंने शायद आप लोगों को नहीं बताया कि मेरे घर में नया पैरेट आया है, इसका नाम पीकू है। फिर मैंने इन दोनों को खाना दिया, फिर मैंने खाना खाया जो मेरी मम्मी ने बनाया। तो उसके बाद मेरे दिमाग में आया कि चलो बाल काटते हैं। तो मैं एक वीडियो लगाया और उसके देख के मैं काटने लग गई थी। तो बाल तो ठीक ठाक ही कटे थे, बट आप मेरा रिएक्शन तो देख ही सकते हो कैसा है। बट कुछ भी कहो, बाल तो बहुत अच्छे लगे थे मेरे को। फिर मैं नहाने चली गई। फिर नहा के आने के बाद मेरे को और भूख लग गई, मैंने खाना खाया। उसके बाद मेरा जोमेटो से पार्सल आया था जो कि टेस्ट में बिल्कुल अच्छा नहीं था। तो फिर मैंने तो सोच लिया था रात का खाना मैं कुछ और ही बनाऊंगी। और आपको तो पता है ठंड कितनी है, तो फिर मैंने धूप में बैठी, इन दोनों को भी मैंने धूप में रखा। फिर शाम की चाय का टाइम हो गया, मैंने चाय बनाई, रात का खाना बनाया। सबसे पहले मैंने आटा गूंदा, आलू की सब्जी बनाई, रोटी बनाई और यहाँ पे मैं अपना खाना एंजॉय करने लगी थी। अब चलो नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते, ओके बाय।